गाइस फाइनली Asus Zenfone Max Pro M2 जो है, जो M1 का सक्सेसर है, वो उसका सभी स्पेसिफिकेशंस लीक हो गया है और 360 डिग्री फुटेज के साथ। और ये पूरी फाइनल हो चुका है। जो दिसंबर 11 को लॉन्च होने वाला है M2, उसका सभी स्पेसिफिकेशंस लीक हो चुका है। तो ये जो लीक किया है, ये जो एक यूट्यूब चैनल है एंड्रॉयड EO, उसी चैनल ने इसको लीक कर दिया है। और नीचे सबसे नीचे ये डिस्क्लेमर के साथ लिखे हैं कि हेलो Asus टीम, मेनी ऑफ द फोटोज अबाउट दिस फोन इज लीक्ड ऑन माई स्मार्ट प्राइस वेबसाइट, दैट्स वाई आई एम ऑल्सो मेकिंग वीडियो अबाउट दिस फ़ोन, थैंक यू। तो मैंने जाके चेक किया कि एक्चुअली माई स्मार्ट प्राइस में ऐसा क्या फ़ोटोज़ लीक हुआ था कि वो ऐसे डायरेक्टली मोबाइल को ही डिस्क्लोज कर दिए। तो इसमें भी मैं यहाँ पे माई स्मार्ट सपोर्ट आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं कि माई स्मार्ट सपोर्ट में भी इसका जिक्र किया गया है, लेकिन इसमें सब कुछ गलत लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं कि ट्रिपल कैमरा लिखा हुआ है, लेकिन इसमें डुअल कैमरा आप देख सकते हैं कि पीछे वाले में आपको डुअल कैमरा ही देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे गलत लिख रहा है, दिखा रहा है। तो मतलब कि ये जो लिखे हैं डिस्क्लेमर में, तो ये सबसे गलत बात है। मतलब कि आपको दिया जा रहा है कि मोबाइल आप उसको अनबॉक्स करेंगे और रिव्यू देंगे, लेकिन आप क्या कर रहे हैं कि मोबाइल को ही डिस्क्लोज कर रहे हैं मोबाइल के लॉन्च से पहले ही। तो मैं आपको लास्ट में दिखा दूंगा इसका पूरा वीडियो, जिसको देख के आप भी समझ जाएंगे कि एक्चुअली ये वीडियो क्या था। हेलो गाइस, अगर आप किसी मिड रेंज फ़ोन को लेने वाले थे तो गाइस अब इंडिया में गाइस आ रहा है Asus Zenfone Max Pro M1 का सक्सेसर Asus Zenfone Max Pro M2। जी हाँ गाइस, ये सक्सेसर फ़ोन है Asus Zenfone Max Pro M का। गाइस ये Redmi Note 5 Pro जैसा नहीं है कि आपको Redmi Note 6 Pro में सेम प्रोसेसर देखने को मिले। अगर गाइस इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको गाइस मिलती है 6 इंच की फुल HD प्लस वाली डिस्प्ले, नोच वाली डिस्प्ले आपको मिलती है। और गाइस अगर आप फ्रंट कैमरे की बात करें तो गाइस इसमें आता है 13 मेगापिक्सल का कैमरा। और गाइस यहाँ पे आपको LED प्लेस भी मिल जाती है सामने की तरफ। और गाइस इसकी लुक की बात करें तो काफ़ी अच्छा गाइस फ़ोन है। और गाइस इस फ़ोन में आपको मिलती है 5000 mAh की बैटरी, काफ़ी अच्छी बैटरी है गाइस, 2 दिन का बैकअप देगी गाइस। और अगर गाइस लुक लाइक देखें फ़ोन तो काफ़ी अच्छा गाइस फ़ोन है, ये बिल्कुल प्रीमियम जैसा फ़ोन दिखता है। और गाइस ये एंड्रॉयड 1 फ़ोन है, तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। अगर गाइस बात करें रियर कैमरे की तो गाइस यहाँ पर आपको 12+5 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा मिलता है। ये भी गाइस काफ़ी अच्छी बात है गाइस, अगर देखेंगे काफ़ी अच्छा प्रीमियम फ़ोन है गाइस।